और सुक्खू जी का धन्यवाद करता हूं, उनने प्रचार एक सीट पर ही किया। उनकी वैगनार का तो मालूम नहीं वो कहां है, लेकिन भारद्वाज जी के पास आज भी वैगनार है। खांसी का तो इलाज हो ही गया, अब तो पक्का इलाज हो गया, लेकिन ये हारना चाहिए, इस बात को लेकर के दिल में बहुत पीड़ा। और ऐसे उदाहरण पेश करने की कोशिश करेंगे, कोठी नहीं लेंगे, कार नहीं लेंगे। और भारद्वाज जी कह रहे थे वैगनार एक वहां होती थी और भारद्वाज जी के पास भी होती थी, लेकिन उन्होंने कभी नहीं कहा, अभी भी है बता रहे। उनकी वैगनार का तो मालूम नहीं वो कहां है, लेकिन भारद्वाज जी के पास आज भी वैगनार है। क्या क्या उदाहरण दे दिए। मेरे पास 2 कमीजें हैं, 2 पैंटें हैं, और कहा कि एक जोड़ी मफलर की है। खांसी का तो इलाज हो ही गया, अब तो पक्का इलाज हो गया। लेकिन हैरानी की बात इस बात को लेकर के हमको होती है, सफल हो गए वो गुमराह करने के लिए, ठगने के लिए। और दिल्ली जैसे प्रदेश में जहां प्रबुद्ध नागरिक रहते हैं, देश की राजधानी वो है, और शराब के मामले को लेकर के तो ये कहा कि हम तो शराब को हाथ नहीं लगाते हैं, लेकिन उसी सारे मामले को लेकर के मुख्यमंत्री से लेकर के उप मुख्यमंत्री से लेकर के स्वास्थ्य मंत्री से लेकर के बहुत सारे नेता जेल की सलाखों के पीछे हो गए। चलो वो एक दौर मुझे लगता है कि अब समाप्त हो गया, उस पर ज्यादा अब कहने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन सही मायने में आज सबके दिल को एक संतोष है कि एक राजनीतिक दल जो जिस तरह से गाली गलौज पार्टी के नाते वो जिस प्रकार से अपनी पहचान बना रही थी और इस तरह के हालात पैदा करने की कोशिश कर रही थी कि जो वो बोल रहे हैं वही सत्य है, ऐसा वो इस तरह का माहौल खड़ा करने की कोशिश कर रही थी, आज वो पूरी तरह से एक्सपोज हो गए। केजरीवाल पीछे चल रहे हैं, ये तो टेलीविजन में चल रहा था सुबह से ही, लेकिन बीच में एक दौर ऐसा आया कि जहां थोड़े से आगे हुए थे। और सही मायने में मैं आपको बताऊं कि मन को यही लग रहा था कि कम से कम पार्टी की सरकार तो हमारी बनी रही, ये तो निश्चित हो गया था, लेकिन ये हारना चाहिए, इस बात को लेकर के दिल में बहुत पीड़ा और आनंद आया। सच कह रहा हूं कि जब घोषणा हुई कि केजरीवाल चुनाव हार गए, और थोड़े नहीं काफी वोट से हार गए, 3000 से भी ज्यादा वोट से हार गए। सारे नेता इनके चुनाव हारे थे, बड़े बड़े। सिसोदिया चुनाव हार गए, जो यहाँ के प्रभारी बनाए थे, क्या नाम उनका, सत्येंद्र जैन, वो तो बड़े अंतर से हार गए। हल्का लांबा, वो बहन जी तो उन पर तो दया आ रही है, सच कह रहा हूं। कि सरकार बनेगी, 1500 आपके खाते में आएंगे। कोई जाकर के और जाकर के मुझे लगता है कि उनके खाते में डाल करके आए हैं। और सुक्खू जी का धन्यवाद करता हूं, उनने प्रचार एक सीट पर ही किया और तसल्ली से किया उनने, और उनकी जमानत जब्त करके आए।